वल्ला वल्ला हगीज का बच्चा, इंडिया में ये किस देश का झंडा होती? हगीज का बच्चा, आती आती देखती देखती ये कौन से देश का झंडा होती? अबे शेख साहब, ये झंडा नहीं होती, ये पंखा है, पंखा। हगीज का बच्चा, ये पंखा होती? हाँ शेख साहब, ये पंखा है। तो इसका मोटर किधर होती? अबे शेख साहब, ये हाथ से चलाने वाला पंखा है। ओ वल्ला वल्ला, ये हाथ से चलाने वाला पंखा होती? तो ऐसा करती, इसको तो हम अपना दुबई में लेके जाती, लाइट का जरूरत नहीं पड़ती। चलती मैन।